मिर्ची खाएगा कुत्ता और बिल्ली खाएगा घास, और यह मछली खाएगा तोता, और यह वाला मांस खाएगा खरगोश। अरे बाबर, तुम पागल हो गया है क्या? सब गलत कर दिया। देखो, मछली खाता है कुत्ता, और बिल्ली खाता है मिर्ची, और यह तोता खाता है मांस, और यह खरगोश खाता है घास। अरे शुभमन, तुम भी गलत कर दिया। देखो, कुत्ता खाता है मांस, और बिल्ली खाता है घास, और यह तोता खाता है मछली, और यह वाला खरगोश खाता है मिर्ची। अरे तुम तीनों पागल हो क्या? सब जानवर को गलत खाना दे रहा है। दोस्तों, अगर आप लोग जानवर को प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कुत्ता खाता है मांस, और बिल्ली खाता है मछली, और यह मिर्ची खाएगा तोता, और यह वाला घास खाएगा खरगोश।